नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन दबाइए और नए वीडियो की अपडेट के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरा YouTube चैनल हिट शॉट फिल्म में। आज के इस पार्ट में मैं आपको आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट आपको मैं इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। ठीक है, देखिए इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन इसलिए मैं कहूँगा क्योंकि ये तो देखो, आपने तो ये सुना ही होगा, बहुत सारे ऐसे यूट्यूब वीडियोस हैं कि जहाँ पर आपको ये इंफॉर्मेशन आपको तो पक्का मिला होगा, लेकिन मैं अपने व्यू से आपको बताऊंगा कि लैपटॉप का जो स्पीड होता है वो स्पीड हम कैसे बढ़ाएं। ठीक है, और स्पीड भी बढ़ाए और लैपटॉप का जो परफॉर्मेंस है वो भी अच्छा करे। ठीक है, तो देखिए, जब हम स्पीड बढ़ाने की बात करते हैं तो डेफिनेटली लैपटॉप में हार्डवेयर चेंजेस आते हैं। ठीक है, तो अब ये जो मैं बताने वाला हूँ ये जो आपका लैपटॉप का जो हार्ड ड्राइव है ये उसके बारे में है। ठीक है, देखिए लैपटॉप का जो हार्ड ड्राइव अभी आपके जो लैपटॉप में है वो होता है एक हार्ड डिस्क ड्राइव। ठीक है, क्योंकि उस ड्राइव में जो होते हैं कुछ डिस्क होती है, जैसे कि मैंने ये पिक्चर में आपको दिखाया है। यहाँ पर क्या होती है, कुछ डिस्क होती है, जैसे एक भी हो सकती है, दो भी हो सकती है और तीन भी हो सकती है। ठीक है, और हर एक डिस्क के लिए एक हेड अलाइन होता है, असाइन होता है। ठीक है, तो वो जो हेड होता है वो डिस्क को रीड करके डेटा आपको दिखाता है, आपको एक्सेस करने का वहाँ पे आपको मौका मिलता है। ठीक है, तो जो लेटेस्ट में जो रिसेंटली जो हार्ड डिस्क आया है वो है SSD, जिसे सॉलिड स्टेट ड्राइव कहा जाता है। ठीक है, ये जो हार्ड डिस्क है, ये जो SSD है, ये हार्ड डिस्क होता है एक एक सर्किट होता है और उस सर्किट पर कुछ चिप्स होती है जिसे हम मेमोरी चिप्स भी कह सकते हैं। ठीक है, ये जो चिप्स होती है ये चिप्स के अंदर आपका डेटा सेव होता है। ठीक है, जैसे कि मैंने कहा जो पुरानी हार्ड डिस्क है उसमें डिस्क होती है, डिस्क के ऊपर डेटा सेव होता है, और SSD में जो चिप है ये चिप के ऊपर आपका डेटा सेव होगा। ठीक है, देखिए SSD में क्या होता है, जो मतलब सॉलिड स्टेट ड्राइव। ठीक है, इसमें क्या होता है, एक सर्किट होता है और सर्किट के ऊपर एक कंट्रोलर चिप होता है जो कि हार्ड ड्राइव को कंट्रोल करता है, और डायरेक्टली बाकी जो चिप्स है वो चिप्स मेमोरी चिप्स कहलाती है। ठीक है, इसीलिए डेटा एक्सेस करने के लिए यहाँ पर आपको बहुत सारा मतलब बहुत स्पीड यहाँ पर आपको मिलता है। ठीक है, कंपैरेटिवली आपका जो ओल्ड हार्ड डिस्क है। ठीक है, देखिए अभी ये तो मैं आपको ओरली बता रहा हूँ, लेकिन जो टेक्निकली है, क्या डिफरेंस है पुराने हार्ड ड्राइव में और एसएस ड्राइव में, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो आप देख रहे हो ये एक कंपैरिजन चार्ट है एसएसडी और एचडीडी में। ठीक है, जो एसएसडी ड्राइव होता है और हार्ड डिस्क होता है जो रेगुलर, इसका ये कंपैरिजन है। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे कि इनमें डिफरेंस एक्चुअली है क्या, मतलब क्या फर्क पड़ता है अगर आप आपका जो ये पुराना रेगुलर जो हार्ड डिस्क है इसे निकालकर अगर आप एसएसडी इंस्टॉल करते हो तो इससे आपको क्या फायदा होगा। सबसे पहले एक्सेस टाइम। ठीक है, देखिए एक्सेस टाइम क्या होता है। एक्सेस टाइम ये होता है जैसे आप कोई भी कंप्यूटर या लैपटॉप पर काम कर रहे हो, और जब आप कोई भी जैसे हमारे ड्राइव होते हैं ना, C D E F, जो भी ड्राइव होते हैं, जब हम उस ड्राइव पे क्लिक करते हैं ओपन करने के लिए, तो ये ओपन करने के लिए जो टाइम लगता है, ठीक है, जो टाइम लगता है, या फिर जैसे कोई ड्राइव पर अगर एक आधी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की फाइल हो, फोटोशॉप की फाइल हो, या फिर PDF हो, जब हम इसे ओपन करते हैं, ठीक है, तो इसे एक्सेस, इस फाइल को एक्सेस करना ऐसे हम कहते हैं, और इसे यही कहा जाता है। ठीक है, तो ये एक्सेस करने के लिए जो टाइम लगता है, ठीक है, तो एक्सेस टाइम जो है यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे कि अगर आपको जो पुराने वाले हार्ड डिस्क है, डिस्क वाली, तो वो लेती है आपका 5.5 टू 8.0 मिली सेकेंड, और आपका जो SSD ड्राइव है वो लेगा
1 मिलीसेकेंड। ठीक है, तो ये एक्सेस टाइम है दोनों का, मतलब डिफरेंस कितना हुआ आप देख सकते हो, कम से कम आपका 4 मिलीसेकेंड का डिफरेंस है जो एक्सेस करने के लिए आपको लगता है। ठीक है, तो दूसरा जो है वो है रैंडम इनपुट आउटपुट परफॉर्मेंस। ठीक है, देखिए परफॉर्मेंस आप देख सकते हो यहाँ पे, एसएसडी का जो है वो है 6000 आईओ पर सेकेंड। ठीक है, और जो पुरानी वाली हार्ड डिस्क है उसका है सिर्फ 400 आईओ पर सेकेंड। ठीक है, आईओ का मतलब क्या हुआ, इनपुट आउटपुट। ठीक है, तो ये परफॉर्मेंस है। परफॉर्मेंस हम किसे कहेंगे, परफॉर्मेंस देखिए, परफॉर्मेंस जैसे अभी, जैसे कि मैंने एक्सेस टाइम के बारे में बताया था कि इनपुट आउटपुट वो होता है जैसे जिसे हम कहते हैं इनपुट और आउटपुट, या फिर हम जिसे कहेंगे सेंड एंड रिसीव, जो डेटा को सेंड और रिसीव करता है। ठीक है, तो उसे हम आईओ कहते हैं। ठीक है, तो वो जो परफॉर्मेंस होता है तो हम उसको कितने गुना हम इसे मापेंगे। ठीक है, तो ये होता है कि ये आपका 400 इनपुट आउटपुट पर सेकेंड है पुराने हार्ड डिस्क के लिए, और नए हार्ड डिस्क के लिए एसएसडी के लिए कितना है 6000। तो हम इसे अगर 15x भी कहेंगे तो भी चलेगा। ठीक है, तो मतलब 15 गुना ज्यादा आपको ये स्पीड देने वाला है। ठीक है, तो उसके बाद है रिलायबिलिटी। ठीक है, रिलायबिलिटी मतलब क्या, कि जब हम उस हार्ड डिस्क को यूज करते हैं तो यूज करते समय हमें ये हार्ड डिस्क कितना मतलब कितना हमें फेल्यूर देती है। ठीक है, तो ये इसका जो फेल्यूर जो इसका रेशो है वो कितना है, पुराने हार्ड डिस्क का 2 to 5% है। ठीक है, और जो हमारे एसएसडी जो ड्राइव है उसका कितना है 0.5% से भी कम, मतलब लेस देन 0.5% है। ठीक है, तो ये आपका एडवांटेज है एसएसडी ड्राइव का। उसके बाद है एनर्जी सेविंग। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो पुरानी हार्ड डिस्क है वो आपका कंज्यूम करती है 6 and 15 वाट्स। ठीक है, और जो एसएसडी ड्राइव है वो कंज्यूम कितना करती है 2 and 5 वाट्स। ठीक है, जैसे कि कोई भी हार्ड डिस्क के लिए हमें दो तरह के पावर सप्लाई की जरूरत होती है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि कितना इसमें डिफरेंस है, मतलब दोनों हार्ड डिस्क में पावर वेटेज के लिए। देखिए यहाँ पे दिस मीन्स दैट ऑन अ लार्ज सर्वर लाइक आवर्स अप्रोक्सीमेटली 100 वाट्स आर सेव इफ यू यूजिंग एसएसडी ड्राइव। ठीक है, तो ये बहुत ही कम पावर आपका यूज करता है। अगर आप इसे कम से कम 5 to 6% भी अगर इसे लेस करेंगे तो भी नहीं 5 to नहीं, कम से कम 50 to 60% आपका लेस हो जाएगा पावर सेविंग। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे होता क्या है, अगर आपका पावर सेविंग यहाँ पे हो रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका अगर बैटरी पे आप चला रहे हो तो बैटरी का बैकअप आपका यहाँ पे बढ़ने वाला है अगर आप एसएसडी ड्राइव यूज करते हो। अगर आपके पास पुराना हार्ड डिस्क है जो आपके लैपटॉप में है, अगर आपका लैपटॉप अभी बैकअप दे रहा है कम से कम आपको 2 घंटा, तो यहाँ पे अगर आप ये एसएसडी ड्राइव यूज करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली आपको ये कम से कम आपका 1 घंटा बैकअप यहाँ पे बढ़ाने वाला है। तो यहाँ पे आपको कितना बैकअप मिलेगा 3 आवर्स। ठीक है, तो ये एडवांटेज है आपका एसएसडी ड्राइव के लिए। उसके बाद है सीपीयू पावर। देखिए यहाँ पे सीपीयू पावर कितना लेता है ये हार्ड डिस्क, you will have an extra 6% of CPU power for other operations। ठीक है, तो यहाँ पे आपका 6% आपका पावर यहाँ पे बढ़ने वाला है, सॉरी पावर आपको कम लगने वाला है एसएसडी ड्राइव के लिए। तो ये बहुत ही बेहतरीन एडवांटेज है आपके लैपटॉप में। तो यहाँ पर भी आपका पावर सेविंग होता है और आपका बैटरी बैकअप यहाँ पे बढ़ने वाला है। बैटरी बैकअप तो बढ़ने ही वाला, लेकिन आपका जो परफॉर्मेंस है सीपीयू का, मतलब जो अगर आपको कोई भी एप्लीकेशन पे काम कर रहे हो तो यहाँ पे आपका वो एप्लीकेशन जो है बहुत ही बेहतरीन काम करने वाला है। ठीक है, उसके बाद जो है वह इनपुट आउटपुट रिक्वेस्ट टाइम्स।
ठीक है। देखिए अदर हार्ड जो पुराना हार्ड डिस्क है वहां पे कितना लेगा, द आईओ रिक्वेस्ट टाइम विथ हार्ड डिस्क ड्यूरिंग बैकअप राइज अप टू 400 टू 500 मिली सेकेंड। और जो हमारा हार्ड डिस्क है एसएसडी है वो द एवरेज सर्विस टाइम फॉर एन इनपुट आउटपुट रिक्वेस्ट व्हाइल रनिंग अ बैकअप रिमेन्स बिलो 20 मिली सेकेंड। देखिए 20 मिली सेकेंड से भी कम यहाँ पे आपको लगने वाला है। अब ये इनपुट आउटपुट रिक्वेस्ट टाइम होता क्या है, देखिए जब हम कोई भी फाइल पर हम क्लिक करते हैं इसे ओपन करने के लिए, तो ये हमारा रिक्वेस्ट हो गया उस फाइल के लिए ओपन करने के लिए, ये हमारा इनपुट हो गया। और वहां से जब वो फाइल ओपन होती है तो हमें जब वो फाइल उसका आउटपुट मिलता है, तो ये हो गया आपका आउटपुट रिक्वेस्ट। ठीक है, तो ये जो टाइम है यहाँ पे आप देख सकते हो काफी कम लगने वाला है यहाँ पे अगर आप एसएसडी ड्राइव यूज करते हो। उसके बाद है यहाँ पर बैकअप रेट्स। ठीक है, तो बैकअप रेट आप यहाँ पे देख सकते हो काफी यहाँ पे कम है। यहाँ पे जैसे अगर आप पुराना हार्ड डिस्क यूज कर रहे हो तो यहाँ पे आपको 20 से 24 घंटे आपको यहाँ पे लगने वाले हैं। अगर आप बैकअप लेते हो तो यहाँ पे एसएसडी ड्राइव के लिए आपको सिर्फ 6 घंटे आपको यूज करना है। 6 घंटे में आपका डेटा बैकअप लेने वाला है। तो ये डिफरेंस है कम से कम, आप देख सकते हो यहाँ पे 20 घंटे का डिफरेंस है जो आपको लगने वाला 15 से 20 घंटा यहाँ पे लगने वाला है आपका डिफरेंस है। तो ये बहुत ही बढ़िया एडवांटेज है अगर आप एसएसडी ड्राइव यूज करते हो। उसके बाद जो कैपेसिटी है जो मार्केट में अगर आप देखते हो तो एसएसडी ड्राइव आपको मिलेगा 512 सॉरी 128 जीबी से लेके आपको मिलने वाला है 1 टीबी तक। ठीक है, फॉर डेस्कटॉप के लिए। ठीक है, तो ये आप अगर आप पुराना हार्ड डिस्क लेते हो तो यहाँ पे आपको मिलता है 4 टीबी तक डेस्कटॉप के लिए। ठीक है, तो बस यही इसका डिसएडवांटेज है कि इसका जो कैपेसिटी है वो पुराने हार्ड डिस्क से थोड़ा कम अभी अवेलेबल है मार्केट में। उसके बाद यहाँ पे फेल्योर रेट, तो फेल्योर रेट आप देख सकते हो यहाँ पे मीन टाइम बिटवीन फेल्योर रेट ऑफ ओल्ड हार्ड डिस्क 1.5 मिलियन मैक्स और मीन टाइम बिटवीन फेल्योर रेट ऑफ 2.0 मिलियन हावर्स। ठीक है, तो यहाँ पे एक बहुत ही बढ़िया एडवांटेज है अगर आप एसएसडी ड्राइव यहाँ पे यूज करते हो। ठीक, तो आपने देखा कि मैंने जो आपको ये दिखाया है ये बहुत ही बड़ा एडवांटेजेस है एसएसडी ड्राइव के लिए। तो अगर आप लैपटॉप यूज करते हो या फिर डेस्कटॉप यूज करते हो तो ये बहुत ही फायदेमंद है आपके लिए अगर आप ये एसएसडी ड्राइव यूज करते हो। जैसे कि आपने देखा कि जो डिफरेंस है पुराने हार्ड डिस्क और नए एसएसडी में, ठीक है, तो आपने तो जो आपने देखा है अभी वो मतलब जो रियली एक्सपीरियंस है आप वो जब हार्ड डिस्क चेंज करोगे, जब आप हार्ड डिस्क अपग्रेड करोगे तभी आपको ये आप एक्सपीरियंस कर पाओगे। ठीक है, जो स्पीड है एसएसडी का अभी का जो 12 जिसे हम हार्ड डिस्क कहते हैं, ठीक है, ये डिस्क वाला हार्ड डिस्क जो है हार्ड डिस्क ड्राइव, ठीक है, तो ये अगर आपको अपग्रेड करना है, ठीक है, तो आप एसएसडी उसमें अपग्रेड कर सकते हो। लेकिन मैं बहुत ही एक इम्पोर्टेंट बात कहना चाहूँगा कि हार्ड डिस्क अपग्रेड मतलब हार्ड डिस्क को ऑर्डर करने से पहले अगर आप सोच रहे हो मेरे ये वीडियो देख के चलो हम एसएसडी अपने लैपटॉप में हार्ड ड्राइव डाल देते हैं, इंस्टॉल कर देते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपका लैपटॉप जो है वो एसएसडी सपोर्ट करेगा या नहीं। ठीक है, तो अगर आप जानना चाहते हैं कि आपका लैपटॉप जो है वो एसएसडी को सपोर्ट करता है या नहीं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट में आपका लैपटॉप का मॉडल नंबर डाल दीजिए। मैं आपको बताऊंगा कि एसएसडी आपको आपके लैपटॉप के लिए सपोर्ट करेगा या नहीं। ठीक है, देखिए एसएसडी लेने से पहले हमें ये देखना होता है कि देखो एसएसडी आपको मिलेगा 120 GB से लेके उसके बाद 240 GB का है, उसके बाद लगभग 480 GB का भी आपको मिलेगा,
लगभग 1 TB तक अवेलेबल है मार्केट में, ठीक है। तो यहाँ तक आप ले सकते हो हार्ड ड्राइव, लेकिन वो कंपेरेटिवली जो पुराना हार्ड डिस्क ड्राइव बहुत महंगा मिलेगा आपको SSD ड्राइव, ठीक है। तो थोड़ा सा सोच समझ के ही आप मतलब जितना आपको रिक्वायरमेंट है आप उतना ही हार्ड डिस्क लेंगे तो बेटर रहेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ठीक है। देखो, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो आपको जो मेरे आने वाले नए वीडियोज़ है, नए लेक्चर्स है, नए ट्यूटोरियल्स है, वो आपको ईमेल के थ्रू मिलते रहेंगे। तो देखते रहिए।